العلم هو النور الهادي والمفتاح لكل الخير من يريد الله به خيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن لبستين وعن بيعتين، نهى عن الملامسة والمنابذة في البيع. یہ 19 نمبر کی حدیث ہے، الفصل الاول ہی ابھی چل رہی ہے، یہ ممنوعات میں سے جو بیع ہیں وہ بیو جن سے روک دیا گیا شریعت میں، الفصل الاول، یہ 19 نمبر کی حدیث ہے. حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ سے منقول ہے، سعد ابن مالک کہتے ہیں، قالا کہتے ہیں، نہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا ہے. یہ نہیں، نہیں یہ تحریمی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا ہے، ان لبستین فعلتن جلستن، جلست القاری، تو فعلتن کا وزن نوعیت کے معنی کے لیے آتا ہے، دو طرح کے پہناوے سے، دو طرح کے لباس سے، دو طرح کے پہننے سے، پہننے کی نوعیت سے. لبستن، لبستانی، لبستینی، ان لبستینی، کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا ہے دو طرح کے پہناوے سے. کون سا دو طرح کا پہناوا ہے؟ آگے حدیث میں آ رہا ہے. وَعَنْ بَيْعَتَيْنِ، اور دو طرح کی بیع سے، دو طرح کی بیع، بہت ساری بیع کو منع کرتے ہوئے آ رہے ہیں، مخابرہ، محاقلہ، حقل سے، ایسے ہی یہاں پہ دو اور بیع بتا رہے ہیں. نہا عن الملامستی والمنابذتی، منع فرمایا ہے بیع ملامسہ سے اور بیع منابذہ سے. لبستن کی تشریح نہیں کیا، بیعتن کی تشریح کر دیا پہلے ہی، کیونکہ وہ بازو میں تھی، تو یہ لف و نشر غیر مرتب ہے، لیکن یہی زیادہ اچھا ہے، اس لیے کہ بیعتن کا ذکر کیا تو فوراً اسی کے ساتھ اس کی تشریح کر دیا، اور لبستن کے بعد میں کریں گے تشریح. چنانچہ بیع ملامسہ، بیع منابذہ دونوں کی تشریح کر رہے ہیں. منع فرمایا، نہا عن الملامسہ والمنابذہ فی البیع، منع فرمایا ہے ملامسہ اور منابذہ سے بیع میں. اسی کو الٹ کے کہہ سکتے ہیں، بیع الملامسہ اور بیع المنابذہ سے منع فرمایا. بیع الملامسہ کیا ہوتی ہے؟ دکان پہ گئے اور اس کے بعد کسی سوٹ کو چھو دیا، ہو گئی بھائی لمس، اس طرح بیع ہوتی تھی. اب ظاہر سی بات ہے کہ اس نے چھوا، دیکھا تو یہ تو 50 روپے میٹر والا کپڑا ہے، اور پہلے سے اس کو اس نے 200 روپے میٹر والا خریدنا چاہا تھا، لیکن اب بیع ہو گئی، اس کو خریدنا ہی نہیں تھا. لیکن یہی طریقہ چل رہا ہے، جاہلیت میں چل رہا تھا. تو اللہ کے رسول نے کہا ایسے نہیں، اپنی پوری خواہش اور اپنی پوری مرضی کو اپنانے کی اور کام میں لانے کی اجازت ہے شریعت میں، تو ایسے نہیں ہوگا، منع فرما دیا اپنے. والملامسۃ لمس الرجل ثوب الآخری، بیع ملامسہ یہ ہے کہ آدمی چھو دے دوسرے کا کپڑا، دکاندار کا کپڑا چھو دیا، بیدہ، اپنے ہاتھ سے، باللیل او بالنہاری، رات میں چھوا ہو، اندھیرا ہو، چھوا ہو تب بھی، او بالنہاری
या दिन में उजाला रहता है, आमतौर पर दिन में छुआ हो। वला यक़लिबुहु इल्ला बिज़ालिक, और उसे उलट फेर कर देखा भी ना हो मगर बह हो जाएगी बिज़ालिक, इसी से, इस फेले मुलामसा ही से हो जाएगी बह। तो इसे अल्लाह के रसूल ने मना फरमाया, नहीं तहरीमी है। वल मुनाबज़तु, और बह मुनाबज़ा से मना फरमाया। गया आप गए दुकान पर, उसने एक कपड़ा फेंक दिया आपकी तरफ, हो गई भाई वो लेना ही, आपने भी उठा के फेंक दिया, हाँ पैक कर दो इसका। तो ये मुनाबजा है, बह मुनाबजा। इसमें कोई जो है अपनी जो चाहत थी वो इस्तेमाल नहीं हो पाती। वल मुनाबजा तो अयम बिदर रजुली विसव भी ही, बह मुनाबजा ये है कि आदमी ताजिर के पास, ताजिर खरीदार के पास फेंक दे अपना कपड़ा। वयम बिदुल आखरु सौबहु, और वो दूसरा खरीदार वो अपना कपड़ा उसके पास फेंक दे कि अब पैक कर दो। वयकून ज़ालिक बैउहुमा, और ये उन दोनों की बय होती है। ज़ालिक बैउहुमा अन गैरी नजरिन, यकूनों की खबर है अन गैरी नजरिन, और ये उन दोनों की बह होती है बगैर देखे भाले। वला तराजिन, तराजा या तराजा तराजियन बाबे तफाउल, बगैर रजामंदी के, रजामंदी नहीं पाई जाती। मुफजील निज़ा है और धोखा है, धोखा पहले से गुनाह कबीरा है, हराम है, तो जिस चीज़ में वो शामिल रहेगा वो भी हराम होगी। वल्लिबसतैनी, अब दोबारा दो तीन सतर हो गई तो फिर से वो लफ्ज़ इस्तेमाल कर रहे हैं, वल्ली सतही नहीं, और दो तरह के पहनावे से मना फरमाया है। पहला क्या है, इस्तेमालु सम्माई, उसमें से एक पहनावा इस्तेमालु सम्मा कहलाता है, नाम है उसका। वो क्या होता है, एक कपड़ा ले लिया और उसको यहां से इस कंधे पे रख करके यहां तक लटका लिया, ये कंधा और ये शिक खाली है, नंगे, आजकल फैशन चलता है ना, तो ये हराम है, इसका नाम है इस्तेमालु सम्मा। व सम्माउ, और सम्मा नाम है अलसलबहु, कि आदमी अपना कपड़ा रख ले अला अहदी आतिकई, अपने दोनों कंधों में से एक पर, एक पर रख लिया, से लटका लिया। फयबदु अहद शिक्कई, तो जाहिर होता है उसके दोनों पहलुओं में से एक पहलू। लेस अलैहि सौबुन, वो रहता है नंगा, उस पर कोई कपड़ा नहीं होता, तो नंगा रहना मना है शरीयत में। तो ये पढ़ने पहने से क्या फायदा, कपड़ा पहने भी हो नहीं भी हो, नंगे हो, इससे अच्छा पूरा उतार दो। वो लिबसतुल उखरा, और दूसरा पहनावा इहतिबाउहु, ये है कि आदमी अपने कपड़े से हबवा बांध ले, उसका इहतिबा के अंदाज पे बैठना है अपने कपड़े के जरिए। वह जालिस, और इस्तेमालु सम्मा कहा था, तो दूसरा क्या है, इहतिबा उर रजुली बिसौ, इहतिबा आदमी का इहतिबा करना अपने कपड़े से। वो इहतिबा क्या होता है, वह हुआ जालिसुन अला फर्जी, और वो बैठना है अपने कूल्हे पर। लैसा अला फर्जी, वह जालिसुन, वो बैठा हो, लैसा अला फर्जी ऐसे तर्जमा करेंगे, और वो बैठा हो ऐसे बैठा हो, और उसके शर्मगाह पर कोई कपड़ा ना हो, ऐसे बैठ रहा है कि कपड़ा ओढ़ भी रहा है, इधर उधर है, लेकिन शर्मगाह में कपड़ा नहीं है, नंगा हो जा रहा है, उसका जो है सतर छिप नहीं रही है, सतर पोशी नहीं हो रही है। तो हबवा, ऐसे बैठना तो मसनून है, सुन्नत है, लेकिन कपड़ा इस तरह ओढ़ना कि नीचे से नंगा हो, ये लिबसतुन उखरा है जो मना है। मुत्तफकुन अलैह, बुखारी और मुस्लिम ने इस पर इत्तेफाक किया है। तो यह हदीस शरीफ हो गई,
19वें नंबर की अल्लामा ख़तीब तबरेज़ी की मिश्कात अल-मसाबीह की किताब में है, अल फ़स्ल अल अव्वल में। अब उसके बाद 20 नंबर की हदीस है, वह अन अबी हुरैरा था, उसमें नंबर है, उसमें नंबर तो नहीं होगा। वह अन अबी हुरैरा था रज़ियल्लाहु अन्हु क़ाल, हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु से मनक़ूल है, जिनका नाम अब्दुर्रहमान बिन सख्र है, 5374 हदीसें इनसे मनक़ूल हैं, ये मुकसरीन सहाबा में से हैं। कहते हैं क़ाला, कहते हैं नहा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया है, अन बैइल हसाती, कंकरी की बय से, कंकरी की बय से। दुकान पे गए, खड़े हैं, देख रहे हैं, दुकानदार ने कहा कि कंकरी उठा के जिस पे भी मार दोगे उसी की बय करना है, उसी का पैसा देना पड़ेगा, बय हो गई। तो पैसा देने का यह मसला नहीं है, यह मसला है कि वो लेना ही पड़ेगा जबर। तो अब ये आदमी की, आदमी को गोया कि मजबूर किया जा रहा है, वो चाह नहीं रहा है, तो मुफ़ज़िलन निज़ा है ये और जबर है ये। या ये कहे कि मैं तुमको इजाज़त देता हूँ कि जहाँ फेंक दो उसकी बय हो जाएगी। नहा अन बैइल हसाती, कंकरी, बैइल हसात से मना फरमाया, कंकरी फेंकने की बय से मना फरमाया है। वह अन बैइल गुररी, और बैइल गुरर से मना फरमाया है, धोखे की बय से मना फरमाया। परिंदा उड़ रहा है, कहा उसको पकड़ लेना, पैसा लाओ, ये परिंदा है ये उड़ रहा है, उसको मैंने बेच दिया, पैसा लाओ, ले लिया उससे 500 रुपये, और परिंदा पकड़ते रहिए, ये बैउल गुरर है। या ऐसे ही दरिया में मछली है तो पैसा ले लिया, अपना मछली तुम पकड़ते रहो, ये बैउल गुरर है। नहा अन बैउल हसाती व अन बैउल गुररी, रवा मुस्लिम। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया है बय हसाद से, कंकरी की बय से, और मना फरमाया है धोखे की बय से, बय गुरर से, रवाहु मुस्लिम। इमाम मुस्लिम ने इसको नकल किया है। तो देख रहे हैं शरीयत कितनी अच्छी है, हुकूक़ इंसानी की इसमें रियायत है, हुकूक़ इंसानी की कितने रियायत है। वो अक़वाम मुत्तहिदा वाले हुकूक़ इंसानी, ह्यूमन राइट्स के वो बनते हैं जो है ज़िम्मेदार, सबको हकूक दिलवाते हैं, और कुछ पता नहीं कहाँ पे आदमी का हक छीना जा रहा है, कहाँ पे आदमी का हक मिल रहा है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो शरीयत दिया है उसमें देखिए हकूक़ इंसानी की किस कदर रियायत है, और जो चीज़ें हकूक़ इंसानी को छीन रही थी, हक इंसानी पे डाका डाल रही थी, उस डकैती को मना फरमा दिया, हराम करार दिया। नहा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अन बैउल हसाती व अन बैउल गुररी, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमा दिया है बैउ हसात से, कंकरी फेंक कर सामान लेने से, और बैउ गुरर से, धोखे की बय से। 21 नंबर की हदीस है, व अन इब्न उमर रज़ियल्लाहु अन्हुमा, और हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ियल्लाहु अन्हुमा से मनक़ूल है, क़ाला, कहते हैं नहा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया है, अन बैउ हबलिल हबलती, बैउ हबलुल हबला से, बैउ हबलिल हबला से, क्या मतलब, यानी जानवर के हमल की बय से, हबला हमला जानवर, और हबल उसका जो हमल है उससे मना फरमाया। ऊँटनी है, यहाँ ऊँटनी ही रहती थी, वहाँ पे यही जानवर ज़्यादा होता था, तो ऊँटनी है, हामिला है। अब जो है आदमी बेच रहा है कि ये ऊँटनी जो है मैंने तुमको
दे दिया और ये जब जाएगी तुम्हारे यहां और जब बच्चा पैदा कर देगी तब पैसे देना। ये बहु हबलिल हबला, ऊंटनी है, ऊंटनी की बह हो रही है और उसकी बह मुकम्मल कब हो रही है, जब हबल यानी उसका हमल बाहर निकले दुनिया में हो जब आ जाए पैदा हो जाए। ये मतलब बयान किया है हजरत अब्दुल्ला इब्ने उमर ने जिनसे यह हदीस मनकूल है। और एक दूसरा मतलब है, वही मतलब है कि ये ऊंटनी है हामिला है तो ये क्या कर रहा है, बेच रहा है, ये जो है मैंने तुमको बेचा, क्या बेचा, इसके पेट में जो बच्चा है वो पैदा होगा और उसके पेट में जो बच्चा है वो मैंने बेचा है, तो मौजूद ही नहीं है, तो वो जो मौजूद नहीं है उसकी बय हो रही है, उससे अल्लाह के रसूल ने मना फरमाया है। तो अब आगे वाले सत्रों में अल्फाज में इसी की तशरीह कर रहे हैं, बयो हबलिल हबला की, दोनों को मिसाल से सब समझ जाएंगे सूरत मसला, तो तर्जमा करना मतलब समझना आसान रहेगा, इसीलिए ये दोनों सूरत मसला ध्यान में बैठा लें। एक तो ये है कि ये बेच दिया जानवर ऊंटनी, पैसा मान लिया ले लिया, लेकिन कब जो है इसकी कीमत देना है, जब बच्चा आपके घर पैदा हो जाएगा तो उसके तब तक के लिए बह ऐसे लटकी हुई है, इससे अल्लाह के रसूल ने मना फरमाया। और दूसरा मतलब ये है जो यहाँ बयान होने जा रहा है कि हमने ये ऊंटनी के अंदर जो बच्चा है उसके पेट में जो बच्चा है उसको बेचा है हमने, पैसा ला, तो गुमनाम की बह है, बह गुरर में हो जाएगी। वह कान बई अन और बह ओ हबलिल हबला, ऐसी बह होती थी यतबायउहू अहलुल जाहिलियती, जिसे जाहिलियत के जमाने वाले आपस में करते थे बह, तबाया या तबायाउ तबायु अन बह करना। कान रजुल यबता उल जजूरा, आदमी क्या करता था, खरीद लेता था ऊंटनी को, अलजजूर, अलजजूर के माने ऊंटनी, इला अन तुन तजन्ना कतु, ऊंटनी के पैदा होने तक, ऊंटनी के पैदा होने तक यानी उसे जो बच्चा पैदा हो ऊंटनी हो, सुम तुन तजुल लतीफी बतनी है, फिर उसके पैदा होने तक जो इस बच्चे के इस नाका के पेट में है, इस नाका के पेट में है। तो ये तशरीह किया है, कान रजुलु यबताउ, आदमी क्या करता था, अल जजूर, ऊंटनी को खरीदता था, इला अंतुन तजन्नाकतु, यहां तक के पैदा हो ऊंटनी जो पेट में है वो पैदा हो जाए, फिर जो है इसके जो बच्चा है इसके पेट में जो बच्चा है वो पैदा हो जाए, तो उसी असल जो तीसरा बच्चा है जो तीसरा जानवर जानवर उसके पेट में फिर जो है वो मौजूद नहीं है उसकी बह हो रही हो, तो अल्लाह के रसूल ने उससे मना फरमाया है। ये दो मतलब है। 22 नंबर की हदीस भी पढ़ लें, एक मिनट बाकी है, 19 मिनट हो गया है। वो अनहु काला, और हजरत इब्ने उमर ही से मनकूल है, काला कहते हैं, नहा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया है, अन असबिल फहली, नर जानवर के उजरत से मना फरमाया है, नर जानवर के अस्ब से मना फरमाया है, नर जानवर के फायदा पहुंचाने की उजरत से मना फरमाया है, यानी नर जानवर मादा जानवर से जुफ्ती करे तो उस यही जो अमल किया जिस आदमी का है
उसने दे दिया उसको, जुफ्ती किया और उसके बाद फिर उसकी कीमत ले ले रहा है 100 रुपया। तो ये जुफ्ती कराई, इससे मना फरमाया है। इस क्यों मना फरमाया है? जाहिर सी बात है कि जरूरी नहीं है कि हमल ठहरे, और जरूरी नहीं है जानवर है वो तैयार हो, जरूरी नहीं है कि मादा के साथ ये फेल हुआ भी हो, कुछ जरूरी है। तो गैर मुतयक्कन की मुतयक्कन के साथ, यानी मुतयक्कन हम पैसा दे दे रहे हैं, और जिस काम को हमको मिलना चाहिए वो हो नहीं रहा, वो गैर मुतयक्कन है। अलबत्ता ये है कि यहां पर इसको दे देना चाहिए कि तुम अपना काम कर लो, तो ये दे देना आरियत कहलाता है, आरियत के तौर पे दे देना मुस्तहब है। अब वो अपनी मर्जी से अगर कुछ पैसा दे दे हदीयतन तो वो जायज है। بس والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليكم لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله